इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं वॉशिंग मशीन साउंड प्रॉब्लम सॉल्यूशंस। कई बार वॉशिंग मशीन को ऑन करने के बाद वॉशिंग मशीन के वॉश वाले जो टब होते हैं उसमें जो पल्सेटर होता है चलने लगता है, तो वॉशिंग मशीन चलते समय कई बार घड़घड़ घड़घड़ की आवाज करता है। ऐसे में अगर आप एक टेक्नीशियन नहीं है तब भी कैसे अपने घर पर अपने वॉशिंग मशीन की फॉल्ट को पहचान सकते हैं और ठीक भी कर सकते हैं। बिल्कुल ही सिंपल, बहुत ही आसान होते हैं। तो चलिए हम आपको इस वीडियो में दिखाते हैं किस तरीके से आप अपने वॉशिंग मशीन के फॉल्ट को पहचानेंगे। फिर चलिए हम आपको दिखाते हैं किस तरीके से आप अपने वॉशिंग मशीन की ये जो वॉश टब में चलते समय करता है ये जो पल्सेटर घड़घड़ की आवाज, आखिर ये क्यों करता है, कैसे आप पहचान सकते हैं। इसके लिए इसको ध्यान से देखिए। यहाँ पर जो पेंच लगे हुए हैं स्क्रू, उसको पेचकस की मदद से पहले स्क्रू को बाहर निकाल देना है। तो चलिए मैं इसको फटाफट खोल देते हैं, फिर आगे देखते हैं। तो फिर ये देखिए हम स्क्रू को निकाल दिए हैं। निकालने के बाद ये जो पल्सेटर है वो बाहर आ जाता है। अगर आपके वॉशिंग मशीन का जो पल्सेटर है वो बाहर नहीं आ रहे हैं तो स्क्रू को खोलने के बाद इसमें थोड़ी सी पानी भर देंगे तो ये ऑटोमेटिकली ऊपर आ जाएगा। अगर फिर भी नहीं आता है तो चलिए बताते हैं कैसे खोलते हैं। तो फिर ये देखिए हमने दो टेस्टर ले लिए हैं। इस तरीके से आप दो पेचकस ले सकते हैं या फिर दो खीले ले सकते हैं। इसको जो पल्सेटर में छोटे छोटे होल बने हुए हैं वहां पर हम इसे सेट करते हैं। इस तरीके से होल पे हम इसको लगा देते हैं। इसके बाद ये जो पल्सेटर है वो इजीली इस तरीके से बाहर आ जाएगा। अब आप अपने वॉशिंग मशीन के पल्सेटर को चेक करेंगे तो ये देखिए यहाँ पर जो दांते बने हुए हैं खांचा, कई बार ये प्लेन हो जाता है, घिस जाता है, जिसके कारण से यहाँ पर दिखाते हैं हम आपको कैमरा करीब लेकर। तो फिर ये देखिए ये है गियर बॉक्स के जो खांचा बना हुआ है, इसको भी अच्छे से चेक कर लेना है। कई बार ये प्लेन हो जाता है, चलते चलते घिस जाता है बहुत पुराना होने की वजह से, जिसके कारण ये जो पल्सेटर के खांचा और उनके खांचे के बीच में स्लिप होते हैं, जिसके कारण से वॉशिंग मशीन का जो वॉश वाले जो पल्सेटर है जब चलता है तो आवाज करता है। आप इस तरीके से चेक कर लें, ये बिल्कुल ठीक है। यहाँ पर इसे भी चेक कर लें, ये भी बिल्कुल ठीक है। तो आपको सिंपली अपने वॉशिंग मशीन को एक बार पावर देकर ऑन करके चेक करना है। तो फिर ये देखिए हमने इसकी पावर प्लग को बिजली की बोर्ड पे लगा दिया है। स्विच यहाँ से हम ऑन कर देते हैं। अब यहाँ पर ये जो वॉशिंग मशीन का वॉश टाइमर होता है उसे ऑन करते हैं। अब हम यहाँ पर इसको ध्यान से देखते हैं और इसकी आवाज़ को सुनते हैं। क्या अब ये आवाज़ इसी में से आ रहा है, जबकि हमने यहाँ से पल्सेटर निकाल दिए हैं। कहीं आपके वॉशिंग मशीन में अब आवाज़ नहीं आ रहा होगा तो ये जो पल्सेटर होते हैं इसकी स्लिपिंग की कारण आवाज़ आते हैं। या फिर अब भी आपके वॉशिंग मशीन में आवाज़ आ रहा है तो हम इस वॉशिंग मशीन के पीछे के साइड चलकर कि गियर बॉक्स को एक बार चेक करते हैं, देखते हैं। इसके लिए यहाँ से बिजली की बोर्ड से हम पावर प्लग अलग कर देते हैं। अब हम वॉशिंग मशीन के पीछे के साइड चलकर चेक करेंगे। तो फिर देखिए हम इसके पीछे की कवर को निकाल दिए हैं ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो। अब आप अपने वॉशिंग मशीन में अपने इस गियर बॉक्स को ध्यान से देखेंगे। कई बार ऐसा होता है कि गियर बॉक्स में पानी लीक होने के कारण से अंदर के उसके जो सॉफ्ट वगैरह होते हैं, जो खांचे दांते वगैरह बने होते हैं उसमें गियर टाइप के, वो सब खराब हो जाते हैं, टूट जाते हैं, जिसके कारण से ये जो गियर बॉक्स आवाज़ करता है। तो इस तरीके से आप पहचान सकते हो। ये जो फुल्ली है उसे भी चेक कर सकते हैं, कहीं स्लिप वगैरह तो नहीं है। इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं। आपके वॉशिंग मशीन का अगर गियर बॉक्स खराब है तो गियर बॉक्स कैसे चेंज करते हैं इसके बारे में हम एक नई वीडियो बना देंगे। अगर आपके वॉशिंग मशीन का गियर बॉक्स खराब नहीं है और सिंपल ये जो पल्सेटर के खांचे होते हैं वो घिस गए हैं तो आप मार्केट में नया पल्सेटर लाने के बाद इजीली सिंपली आपको इसके ऊपर इसी तरीके से जैसे आपने निकाले हैं
वैसे ही उसको वापस लगा सकते हैं और स्क्रू को टाइट कर देंगे तो सिर्फ आपके वॉशिंग मशीन में अगर ये जो पल्सेटर ही खराब है तो उसे आप इजी अपने घर पर खुद से ही ठीक कर सकते हैं। तो फिर जब इस तरीके से चेक करेंगे तो आपको आपके वॉशिंग मशीन की फॉल्ट पता चल जाएंगे। पल्सेटर खराब है तो इजी आप उसे मार्केट से नया पल्सेटर लेकर लगा सकते हैं। गियर बॉक्स खराब है तो गियर बॉक्स भी चेंज कर सकते हैं। उसके लिए हम किसी और वीडियो में गियर बॉक्स चेंज करने के बारे में पूरी एक कंप्लीट वीडियो बनाएंगे। इस वीडियो से जानकारी मिला हो तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा। फिर से मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी लेकर।